हेडसेट अमेज़ॉन से मंगवाया है। तो चलिए हम इसे अनबॉक्स करते हैं। ये देखिए, ये है बोट का एक बढ़िया सा पैकेजिंग। इसमें इसके बैक साइड में कुछ इसके फीचर्स के बारे में बताया है। सुपर एक्स्ट्रा बेस, 1 बटन माइक्रोफोन, फेदर लाइट, 150 ग्राम, हैंड्स फ्री पिकअप और एंड फोल्डेबल। तो चलिए इसे बॉक्स को हम ओपन करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या क्या है। सिंपल बॉक्स पैकेजिंग। ये कूल। ये देख रहे हैं, इसका ये वारंटी कार्ड है बोट का। तो ये है बोट का हेडसेट, बेस हेड्स 900। काफ़ी प्रीमियम लग रहा है। चलिए इसे ओपन करके देखते हैं ये कैसा है। काफ़ी शानदार हेडसेट लग रहा है ये। हाँ, बढ़िया है ना। देखते हैं इसे पहन के कैसा लगता है। तो चलिए हम इसमें गाना प्ले करके सुनते हैं कि इसका साउंड क्वालिटी फोन का हेडसेट का कैसा है। हाँ, तो कौन सा गाना सुनेंगे? बदला अच्छा रहेगा। कूल। खाना शुरू हो रहा है। देखे गुजरिया इनको नजरिया जिया है, देखो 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 ये कहती दुनिया तूने बिगाड़ दिया मेरी मुनिया। इनोसेंट सी हालतें कहती थी दुनिया, मैं बिगाड़ दिया मेरी मुनिया। कौन लगा के काजल लगा के काजल लगा के बदनाम हुआ।